Hello guys, I am Mohammad Ali. Now I am going to show this thing. Uh, my weapons and that things, those things. So, okay. Now say this. My truck. See? And I'm having this also peltas, limited peltas also. And I'm having this also limited. I'm going to try this because I had never tried this. Not lying, really, I have never tried. See there, that is ultimate trend. Huh? Get up. Nine. Sorry guys, my small sister and cousin brother are telling to give my tab, but I told I'll not give. I think so. You can't understand Hindi. Okay, you can't understand English. Okay, I will talk in Hindi. देखिए दोस्तों, ये कुछ खास नहीं है, जस्ट बस मैं इसको आपको चला के बता रहा हूँ। अगर आपको ये भी चाहिए, ऐसा चाहिए आपको, तो आप मुझे कमेंट लिख लीजिए, फिर मैं आपको कमेंट लिख के बोल दूँगा या कैसे करना है। अगर आपको अभी देखना है तो ठीक है, मैं बता देता हूँ कि आपको वेपन्स और ये कैसे चाहिए। ओके, मैं बताने वाला हूँ। इसमें मेरे पास बहुत सारे हैं, सारे लेवल 3 लेवल 2 ये है। मुझे लगता है आपके पास ये फायर इंजन लेवल 3 नहीं है, ये बहुत खास है। You see this, I'm having Shenlong, which is also, its colors are very good. Not that much also. I'm having HXRs level 3, level 2 also, and see this, scoundrel level 3 for buying 2,700. Now I'm going to show you my VIP. I am VIP level 8. I'm in diamond. In this, it is not that much also nice, but I was trying to get, I was telling I want to go in diamond. So that time I gone diamond. It was very awesome. Okay, get next VIP. Oh no, I don't get next VIP. Now I'm going to do one mission. अब मैं एक मिशन करने वाला हूँ। जिसका इंग्लिश समझ में आती है वो इंग्लिश समझ सकते हैं, जिसका इंग्लिश who do not understand English, so I'm talking Hindi only. Okay, मैं ये कर चुका हूँ। वैसे ये इतना हार्ड भी नहीं था, देखिए इतना हार्ड नहीं है। चलो मैं ये अब करके बताऊंगा। मेरे पैसे कभी वेस्ट नहीं होते हैं, आपको जो चाहिए वो कर लीजिए, लेकिन कभी मेरे पैसे वेस्ट नहीं होंगे। ओके, चलो मैं मेरा ड्रेस पहन लेता हूँ, कोई अच्छा सा ड्रेस। कौन सा पहनूँ? देखता हूँ। ओके, चलो। ओह नो, मैं
ओके, तो मुझे ये नहीं चाहिए मुझको, तो मुझको तो अच्छा सा कुछ चाहिए तो सही है, तो ये भी चाहिए मुझे। और ये भी चाहिए, और कोई और दूसरा भी इसका पूरा ड्रेस चाहिए मुझे। तो मेरे पास बहुत सारे हैं, लेकिन मैं आपको नहीं बता सकता, सॉरी दोस्तों, ये मेरे नियम के खिलाफ है। मैं बता सकता था आपको, लेकिन जिसने मुझे ये भेजा है उन्होंने मना कर दिया है किसी को बताने। ये गेम ये मैंने कैसे किया, वो किसी को बताने के लिए मना किया, इसीलिए मैं ऐसा कर रहा हूँ। मैं किसी को नहीं बता रहा हूँ, मैं बस बोल रहा हूँ और मैं बता नहीं रहा, इसकी वजह से मैं नहीं बताता। उन्होंने मुझे कहा है नहीं बताने के लिए, मैं क्या कर सकता हूँ दोस्तों, बताना था आप लोगों को, फिर भी उन्होंने मना कर दिया मुझे बताने के लिए। आप लोगों को माफ़ कीजिएगा दोस्तों। वेव 1 चल रहे हैं, चाहिए इनको मार दे रहे हैं। वेव 1 कंप्लीट हो गया मेरा। ओह नो, तो और छोटा बन रहा है। हाँ, ये छोटा बनेगा ही ना दोस्तों, अगर ये छोटा नहीं बनेगा तो हम ये मिशन होगा क्या? ये बहुत ठीक है, अगर ये छोटा होगा तो ये क्या नहीं ना, इसीलिए ये ऐसा है, इसीलिए मैंने इतनी ताकतवर बंदूक ली है। नहीं कम करने वाले कम कर रहे हैं, नहीं कर रहे, बस ऐसा है। इसका फोटो निकालो ऑफिस में, पेपर जैसा देख लो। अभी भी बाल जो काम में किसी से क्या कर रही हैं, जाने वाले थे ना भाभी, अभी 30 अप्रैल को, अप्रैल में है, इसलिए मार्च में जाते करते बोले थे ना। वे मेरा कंप्लीट हो गया, अभी ये वेव 4 है। मार लगेगा नहीं मजी। हाँ, ये इतना हार्ड नहीं है, ये मेरे लिए तो आसान है। मुझे लगता है आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हार्ड होगा, क्योंकि जिसके पास इतने ताकतवर वेपन्स नहीं है उनके लिए ये हार्ड होगा। जिसने अभी शुरू किया है उनके लिए तो ये हार्ड होगा ही होगा ना, क्योंकि उनके पास खास वेपन्स नहीं होंगे। अब लेवल 5 आ गया, मतलब वेव 5, लेवल 5 नहीं, सॉरी मैंने लेवल 5 बोल दिया मैं। अरे कितने सारे लोग आ गए हैं। इसमें तो मैं हारने वाला था, बस हारते हारते बचाऊँ मैं इसमें, हारने वाला ही था मैं। उफ, मैं बच गया। बढ़ा लिए शायद, फिर ये 15 दिन किराए को दिए बोल के कर लिए थे, ये तो शेयरिंग में रखे, तो बाबा ये भी उतना हार्ड नहीं था दोस्तों, फैमिली के साथ ये आसान नहीं था, लेकिन आपको ये करना चाहिए। ये बहुत आसान है और बहुत अच्छा भी गेम है ये। अगर ये जिस किसी के पास भी ये गेम नहीं है उन्हें डाउनलोड करना चाहिए। ये गेम बहुत ख़ास गेम है और इसमें आपके पास आप गैंग भी बना सकते हैं। मेरे पास गैंग है ऑलरेडी, मेरा गैंग का हो गया मिशंस, इसलिए मैं गैंग नहीं बना सकता। यस,
यस, जो गन मेरे पास नहीं थी वो गन मेरे पास आ गई है। मेरे पास ये वाली लेवल 1, तो मेरे पास लेवल 2 भी आ गई है। वाह यार दोस्तों, इसलिए मैं कह रहा हूँ आपको ये गेम डाउनलोड करना चाहिए। बहुत ज़बरदस्त गेम है। अगर आपने ये गेम डाउनलोड नहीं किया फिर भी आपको इसमें मज़ा आएगा। दोस्तों प्लीज़ मेरी बात सुनिए। मैं तो कह रहा हूँ ये गेम ये गेम आपको बहुत अच्छा दिखेगा। मैं कह रहा हूँ ये गेम डाउनलोड मैं कह रहा हूँ ये गेम डाउनलोड कर लीजिए। वो मैं इसलिए चिल्लाया क्योंकि मेरा कज़न ब्रदर मेरी बहन को मार रहा था, इसीलिए मैं चिल्लाया। उसको गुस्सा आ गया, अब वो नहीं लड़ेगा। ओके, मुझे अब कोई दूसरी चीज़ चाहिए। मुझे वो लेवल 3 वाली लेवल 3 चाहिए। और मुझे लेवल 3 मिल जाए। मेरे पास सिर्फ लेवल 1 थी, अब तो मेरे पास लेवल 2 भी आ लेवल 3 शट दोस्तों, लेवल 3 कर दिया दोस्तों। मैं ध्यान से करूँगा, आप भी देख लीजिएगा। मेरे पास अनलिमिटेड डायमंड्स हैं। अगर आपको चाहिए तो आप हैक भी कर सकते हैं, हैक कर दीजिएगा। ओके, मुझे लेवल 3 चाहिए। वो लेवल 3 या हो मुझे लेवल 3 ये वाली मुझे चाहिए। मगर ये अदरक के साथ नींबू डालो तो गरम ठंडा नहीं होता कुछ भी ऐसा। गर्मी ज़्यादा और फिर तबीयत होती है उससे जल्दी नहीं कम होता, वो इन्फेक्शन फैलते रहता। वो एक तरफ हुआ था बेचारी का पैदे पे जो है जाके फिर दूसरी तरफ हुआ शायद बैठने आ रहा था ना, क्या हुआ था क्या बोले तो भी नहीं गई हॉस्पिटल को नहीं जाती। मुझे खरीदना है, बहुत अच्छी गन है। वो गन मुझे मिल ही नहीं रही है। जब मिली थी मैंने मिस कर दिया। और मैं मिस कैसे कर सकता हूँ, इतनी ज़बरदस्त गन मैं मिस कर दिया। शेड यार दोस्तों, गेम हैक कर लीजिए। आपको हैक नहीं करना है, लेकिन मैं तो हैक कर चुका हूँ। ये मतलब मैं अपने खुद से कर रहा हूँ, हैक भी मैं कर सकता हूँ। मेरे पास हैक करने के लिए भी, क्योंकि मैं बहुत होशियार हूँ। ये गेम के बारे में मुझे बहुत कुछ पता है। आपने साइनेक्स तो सुना ही होगा। साइनेक्स जिसके पास गोल्ड में हूँ, लेकिन मैं उससे भी आगे हूँ। वो कुछ 15-16 ईयर्स का, मैं बस 11 ईयर्स का हूँ, फिर भी मैं उससे आगे हूँ। आप मेरे पैसे ही देख सकते हैं। ओफो यार दोस्तों, ये मुझे मिल ही नहीं रही। तो मिल गई थी, मैं मिस कर दिया ना यार दोस्तों आपने मुझे क्यों नहीं बोला? ओह, मैं अभी तो ये वीडियो कर रहा हूँ। ओके दोस्तों, बाय, थैंक्स। इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगर आपको हैक करना है तो कमेंट में लिखिएगा, मैं देख लूँगा, फिर मैं आपको बोल दूँगा कैसे हैक करना है। थैंक्स एंड बाय बाय।